अपने से सीखेले तब जाके दिखेले। अरे क्यों से मत मार भाई, बहुत लैग हो। ब्यूटीफाई क्यों कर दी कैरी मैंने? अरे तो क्या तुमको, अरे अभी फालतू का बेकार लगा मेरे को, मैंने भी बेकार मेरे को डिसलाइक डाल दिया। मेरी बात सुनो, तुम्हारे पास जो कूलिंग फैन है कौन सा कंपनी का है? सर्कल का है, लोडा डाल दे, फुल करके लग जाएगा। तो बजाज का है, उषा नहीं तो बजाज का है। भाई तूने बजाज का लगा रखा है, केवल जल्दी तो लैग हो रहा है। अबे यार इसने पंखा लगा रखा तुमको क्या लगता है? मुझे लगता है कि तेरे को बिस्लरी का लगाना है। नहीं रे, मेरा उषा ओरिएंट वाला लगा रखा है इसने। ओए माँ बाप मत जाइयो। कौन है? यार ये केओस कितना लैग हो रहा है यार। बहनचोद केओस निकलना है यहाँ से। प्रोसेसर बेकार है यार, मैं कुछ नहीं कर सकता भाई नेट की दिक्कत है। अरे हाँ 5 की पिंग आ रही। पिंग, अरे पिंग अच्छी है यार, प्रोसेसर बेकार है। कौन सा है प्रोसेसर? AMD था ग्राफिक्स कार्ड वाला AMD का है। मेरे पास राइजन है का कुछ तो अरे सब चुप हो जाओ। ओए बड़ुआ सुनो मेरी बात। नया AMD का नया ग्राफिक कार्ड आया है। तू वेट के बाद देख। तेरे पास AMD एथलॉन होगा। ऐस क्यों रहा है बड़ुआ? 1050 Ti पे कौन सा चलता है i5 वाला? भाई आईफोन में नया ग्राफिक कार्ड आया है। हाँ वही तो अपने से सीखेले तब जाके दिखेले। आईफोन में RTX आया है आईफोन में। हाँ आईफोन में। अरे मानू बना, चुप हो जाओ ना यार। क्या भाई अपने से सीखेले? बोलो। अरे बात मैं वही बोलता हूँ। नाक में से मेरे तेली अरे निकाल भाई बोल। अपन सीखेले इसके नाके पे भी अंग्रेले। नाक में से तेली निकाल पहले फिर बोल। अपन सीखेला इसके नाक पे जाके भी अंग्रेला। अरे तेरे को नहीं जमता। अरे यार छोटे बच्चा हूँ। तेरे को नहीं जमता है, तेरे को नहीं जमता है। ये भाषा कैसी है यार? कौन से कॉलेज में? जय हिंद। जय कौन से स्कूल में? अरे कौन से विद्या? जय हिंद कॉलेज में और जय महाराष्ट्र स्कूल में। शिवाजी मालूम है। जय शिवाजी। कोर्स पूछ रहे हो? क्या है भाई B250 क्या है? पिस्टल है जो कि घातक है। एक बार में 87 का डैमेज देती है दूर से। अगर पास हो तो सल्टा देती है। बस यही। क्या कैसे खेल रहा तू? मैं खेल रहा हूँ बुरी वाली। तेरे किल्स देख, बहुत देखते। अपने से सीखेले तब जाके दिखेले। चुप कर रहे वही बोलता हूँ मैं। पीक एक काम करना भाई, नाक में से पहले तो फिर निकाल। तेरा डायग निकाल, बाद में कॉम्प्लीट। यार प्रोसेसर बहुत बेकार है यार। अभी कुछ और लैपटॉप का भाई नेट की दिक्कत है। प्रोसेसर क्या करेगा इसमें? हाँ प्रोसेसर क्या है? अबे वही तो। अबे 10 के साथ है। 10 FPS आ रहा है।
15 FPS में। चल मैं तो खेल बकवास मत। 10 FPS में। फिर तो मैं तो 60 पे भी नहीं खेलूं। मैं तो 100 पे भी ना में। खेलूं। मेरे दोस्त के साथ है ना गेम ही अनइंस्टॉल कर दो। कुछ और अच्छा गेम खेलता। पबजी मोबाइल लेसन कौन सा रैंक पुशिंग कॉल ऑफ ड्यूटी लहसुन नहीं होता वो, लहसुन होता है। ब्रो अपन यही गेम है जो बहुत प्रोसेसर वो सब में चलता है अच्छे से। पबजी मोबाइल भी तो आया अभी। और वो पबजी मोबाइल ऐसा पीसी गेम नहीं है ना ब्रो। हाँ वही तो। पीसी में एमुलेटर के साथ खेल सकते। आधे छुट्टियाँ खेलते ना एमुलेटर पे। और गाली मत दे भाई, गाली मत दे। ये मेरे को पता है क्या? खेलने में मजा है। अबे माँ बाप का नहीं पता। सुनो ना। डार्क सोल के मैं हूँ जहाँ का हूँ, तेरे को क्या? अरे वैसे ही पूछ रहे हैं। राजस्थान में भी राजस्थान AMD का प्रोसेसर ज्यादा अच्छा है या अच्छा? इंटेल का गेमिंग के लिए नहीं, मैं लैपटॉप का डालूं। जयपुर का है क्या? लैपटॉप का डालूं। होगी तूने आज देखी होंगी। नहीं, कुछ नहीं देखा मेरे को, बस जयपुर का। मैं भी जयपुर का ही हूँ। नहीं हूँ जयपुर का। जयपुर को किधर से? तू जयपुर का है? अरे मैं बनाई है ओरिजिन राजस्थान से। बहुत सारी बनाई है ये। नहीं है मालूम ना ब्रो, नहीं मैं है। बोल रहा था अरे अपन दो ही है जयपुर के, कोई नहीं है यहाँ। किधर भाई जयपुर में? पढ़ता हूँ कॉलेज में। कौन सी अरे कॉलेज?